अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। दोस्तों आज हफ्ते का पहला दिन है, मंडे है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पचीज़ के लिए उनके सीड मैक्स के अलावा भी और भी सॉफ्ट फूड होते हैं जो उनके लिए बहुत ही ज़रूरत है। इसलिए हम आपको बताएंगे हफ्ते के हम 7 दिन में इनको क्या क्या सॉफ्ट फूड देते हैं जिसकी वजह से उनकी हेल्थ भी अच्छी रहती है और उनका मैदा भी बिल्कुल अच्छा रहता है। ये मेरे साथ 2 भांजे हैं। अंडे तकरीबन उबल गए यार, हाथ ही निकालो। चैनल तो बन गया, हम वीडियो बनाना चाहते हैं। ये देखो अंडे निकालो, आधे अंडे निकालो। चैनल तुम्हें पढ़ाओ, कट्ठे पढ़ाओ चैनल।